ये आज हमने EvoFox का कटाना कीबोर्ड फ्लिपकार्ट मिनट से मंगाया है, जो कि हमें बहुत ही जल्दी डिलीवरी हो गया 5 to 10 मिनट्स में मेरे एड्रेस पे। लेकिन इसका जो पैकेजिंग है वो बहुत ही गंदा है और बहुत ही पुराना है ऐसे लग रहा है। देखो इसमें धूल मिट्टी वगैरह सब लगा हुआ है। सील तो है यहाँ पे दिख तो रहा है, लेकिन लेट्स सी कि ये कैसे काम करता है। ये देखिए कितना गंदा दिख रहा है और स्पेसिफिकेशंस वगैरह कुछ इस तरह है, देख लीजिए। बस आई होप कि कीबोर्ड वगैरह अच्छा हो जाए। ये एमकेट की तरफ से आ रहा है कटाना। चलो इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं क्या है सीन इसका। आपके सामने मैं क्या साफ़ कर रहा हूँ कचरा, कितना सालों से पुराना है पता नहीं, देखते हैं। ये कटा, ये कटा। चलिए अभी इसको अनबॉक्स करने का टाइम आ गया है। तो देखिए ये जो चीज़ है इस तरह आता है। ये एमकेट की तरफ से देखिए कुछ बुकलेट वगैरह दिया है। बुकलेट में क्या है आई डोंट नो, या वारंटी कार्ड वगैरह है या कैसे चार्जिंग वगैरह कीबोर्ड के रिगार्डिंग में दिया है। नीचे जॉइन द ट्राइब, ओके। ये नीचे पता नहीं क्या चीज़ है ये। अच्छा ये वारंटी वगैरह करना है। चलो देखते हैं। अब ये कीबोर्ड है, ये कैसे कीबोर्ड एकदम एक बार देखना पड़ेगा कि कीज वगैरह ऐसे ही है क्या। दिखने में तो अच्छा है ये। चलो ठीक है, देखते हैं एक बार इसको यूज़ करके। इसके अलावा और कुछ दिया है तो अच्छा, इसके नीचे कुछ केबल दिया है लंबा सा, ब्रेडर टाइप से केबल है। और ये कुछ ये क्या चीज़ है मुझे पता नहीं, शायद कुछ पिन देने वाला कुछ है। चलो ठीक है, जो भी है रहने दीजिए। अगर चल जाए अच्छा तो अच्छी बात है, नहीं चलेगा तो फिर कुछ नहीं कर सकते।